बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक करम करे। होम किचन में मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आज आपके साथ देगी चिकन पुलाव की रेसिपी लेके आई हूँ। माशाल्लाह मैंने भी हाफ़ देग के करीब चावल बनाए थे। बहुत ही आसान रेसिपी है, छोटी छोटी टिप्स के साथ। तो मैं आपको मुकम्मल गाइड करूँगी। तो आइए माशाल्लाह बड़ी सी रेसिपी का आगाज़ करते हैं। ये जी चावल, चिकन, बिरयानी मसाले, आयल, ये सारी चीज़ें जब मैंने कोई भी ख़त्म हो। आजकल तो 12 रबीउल अव्वल है माशाल्लाह। अल्लाह पाक मुबारक महीने के सदक़े हमारे मुल्क में जो सैलाब आया हुआ है उससे सबके लिए आसानियाँ पैदा करे। तो अब मैंने बड़े से देचके में 5 किलो चावल हैं और 4 किलो चिकन है। इसमें तकरीबन 1 पैकेट आयल का मैंने डाल दिया, 1 लीटर का। और इसमें आधा किलो मैंने प्याज बारीक कटिंग किया हुआ डाल दिया है। बाकी सारी चीज़ों की मैंने तैयारी कर ली है। सब्ज़ मिर्चें, टमाटर और जी लहसुन अदरक का पेस्ट, ये सारे मसाले। तो प्याज माशाल्लाह फ्राई हो गया तो इसमें मैं तकरीबन हाफ़ कप के करीब मैंने गरम मसाला डाल दिया। सारे मसाले हैं। मसाला जो है ना फ्राई बिरयानी में, पुलाव में ख़ास तौर पे इसकी जो फ्राई की खुशबू होती है माशाल्लाह वो वाकई देगी मसाला बना देता है। तो इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट थोड़ा ज़्यादा पड़ेगा क्योंकि पुलाव माशाल्लाह ज़्यादा है। 5 किलो चावल और 4 किलो इसमें मैंने चिकन ऐड किया। चिकन को धो के अच्छी तरह से मैंने रख लिया हुआ था। तैयारी थोड़ी पहले कर लें तो माशाल्लाह रेसिपी भी बनाना आसान हो जाती है और अपने लिए थोड़ी आसानी हो जाती है। तो चिकन को मैंने अच्छी तरह से थोड़ी देर के लिए ऑयल में फ्राई करना है। और अब जी हम इसमें टमाटर तकरीबन 3 पाव मैंने इसमें टमाटर ऐड किए हैं। और अब हम दूसरे सारे मसाले ऐड कर देंगे। आसान सी रेसिपी देखने के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर विज़िट करें। टमाटर मैंने सबसे पहले इसलिए डाले हैं कि थोड़े से वो गल जाएंगे। और हाफ़ कप के करीब इसमें पानी ऐड कर दिया। इसमें इमली या आलू बुखारा 3 टेबलस्पून मैंने इसमें दड़ा मिर्च का डाला था और 2 टेबलस्पून खुशक धनिया का पाउडर ऐड हो गया। इसमें 3 पैकेट मैंने बिरयानी मसाले के डाले हैं। आप कोई भी पुलाव मसाला या बिरयानी मसाला तो ज़रूर डालेंगे तो माशाल्लाह इसकी खुशबू आएगी और जायका तो बढ़ेगा। तो अब मैंने इसको थोड़ी देर के लिए पकाना है। जितना ये पकेगा उतनी इसकी यखनी निकलेगी। हाफ़ कप के करीब मैंने इसमें जी नमक डाल दिया। नमक चेक करने के बाद और ऐड करेंगे। तो यही कोशिश है कि आपके साथ बड़ी सी रेसिपी शेयर करूं। 12 रबीउल अव्वल में ख़त्म है। पहले जुमे को मैंने ये ज़रूर बनाने की कोशिश की है कि पहला जुमा अल्लाह पाक सबको मुबारक करे। बहुत मुबारक महीना है और ढेर दुआओं के साथ हमारे मुल्क में बहुत सख्तियाँ आई हुई हैं। अल्लाह पाक सबके लिए आसानियाँ पैदा करे जी। तो ये देखें चिकन ने भी पानी छोड़ा। मैंने सिर्फ हाफ़ कप डाला था। तो इसको अच्छी तरह इस पानी में थोड़ा सा पकाएंगे और फिर मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। तो चावलों को मैंने नापा था 5 केजी को। तो माशाल्लाह वो मेरे गिलास, मेरा थोड़ा बड़ा मग्गा जिसे कहते हैं, तो वो 8 हुए थे। और उसके हिसाब से मैंने 12 मग्गे वो ही पानी के, गिलास बड़ा गिलास है, 12 के हिसाब से मैंने पानी इसमें ऐड कर दिया। पानी जो है वो पकना शुरू हो गया है। चावलों को मैंने 2 घंटा पहले भिगो दिया हुआ है। तो माशाल्लाह बहुत कम पानी में और हल्की आंच पे मैंने ये चावल तैयार किए हैं। जब भी आपके चावल पकना शुरू हो जाएं तो कोशिश करें कि आंच थोड़ी हल्की कर दें। तो उबलते हुए पानी में जब भी ज़्यादा चावल ख़ास तौर पे बनाएं तो चावलों के पानी को बॉयल आना शुरू हो जाए, वो पकना शुरू हो जाए तो फिर मैंने इसमें चावल ऐड कर दिए। चावल मैंने बड़े से चम्मच के साथ, मैं इसके साथ पकौड़े बनाती हूँ, वो बड़ा सा चम्मच है, उसके साथ मैंने डाले थे कि इसका पानी जो है वो नीचे से स्टेन अच्छी तरह से हो जाए। तो माशाल्लाह ये चावल बहुत अच्छे बने हैं। तो कोशिश करें ज़्यादा, कोई फैमिली में कोई फंक्शन आ गया है तो अपने घर में, ये मैं इसे मिनी देग कहती हूँ, छोटी देग, वो मैंने घर में तैयार की है। टेंशन फ्री रेसिपी है। कोई फंक्शन हो तो अपने बच्चों को, कोई बर्थडे हो, घर में मेहमान थोड़े कम ही होते हैं इसलिए एक देग से, छोटी हाफ देग से काम चल जाता है।
तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, टेंशन फ्री रेसिपी लेके आई हूँ। ये देखें चावल जो है ना वो माशाल्लाह पकना शुरू हो गए हैं। तो जब आप उबलते हुए पानी में चावल डालेंगे तो वो जल्दी बॉयल आएगा। तो अब हम इसका नमक चेक करेंगे, अगर कम हुआ तो मैं इसमें और ऐड करूँगी। तो नमक अल्लाह खैर रखे थोड़ा कम है, मैंने 1 बड़ा टेबल स्पून इसमें और ऐड कर दी है। तो माशाल्लाह हाफ़ देग चावल, और इसमें मैंने 4 किलो चिकन डाला है। अक्सर 10 किलो में 5 किलो पड़ता है, तो मैंने 4 किलो डाला था और 5 किलो चावल डाले थे। माशाल्लाह बहुत ही अच्छी वैरायटी के चावल थे। मैंने स्पेशल ये चावल बाज़ार से मंगवाए थे कि जो अच्छे बनेंगे। घर के जो चावल होते हैं ना वो थोड़े ना इतने पुराने नहीं थे, इसलिए मैंने ना नए चावल जो बाज़ार से मंगवाए ना वो ज़्यादा पुराने थे। कि अच्छी सी रेसिपी हो, बांटने हैं माशाल्लाह, तकसीम करने हैं। तो अच्छी चीज़ मुझे ख़ुद से बहुत पसंद है। हम दिल से जो काम करते हैं अल्लाह पाक भी उसमें बहुत बरकत डाल देते हैं। अल्लाह पाक सबके लिए आसानियाँ पैदा करे, यही दुआ करें इस महीने में कि हमारे मुल्क में जो सख्तियाँ आई हुई हैं अल्लाह पाक वो ख़त्म करे, सबके लिए आसानियाँ पैदा करें। सब्ज़ मिर्चें और लेमन ऐड कर रही हूँ। अब हम इसमें धनिया पुदीना ऐड करूँगी। जो पुदीने की खुशबू आती है ना वो मुझे मिंट वाली बहुत अच्छी लगती है। अब मैंने दूध थोड़ा मैंने हाफ़ कप ले लिया था, थोड़ा ज़्यादा लिया है, और इसमें फूड कलर ऐड करें और मिक्स करके अच्छी तरह इसमें मैंने पौने का दम लगा दिया है। तो दम तकरीबन 15 मिनट रखा था। 15 मिनट के बाद माशाल्लाह बड़ी अच्छी दम वाली जो लेयर थी ना वो बहुत अच्छी तरह से चावलों को दम लगा था। ये देखें जी माशाल्लाह निखरे निखरे मज़ेदार सी चिकन पुलाव की रेसिपी, आसान रेसिपी। मेरी यही कोशिश है कि आपके साथ जो ये हम टेंशन में आ जाते हैं ना, इतना ज़्यादा खाना घर में कैसे बनेगा। तो अल्लाह पाक का शुक्र है, मैं हमेशा जो मुश्किल काम नज़र आता है ना अल्लाह पाक का शुक्र है वो मैं कर जाती हूँ। तो अल्लाह पाक सबके लिए आसानियाँ पैदा करें। दुआओं में याद रखें। रेसिपी पसंद आए मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।